अस्सलाम वेलकम बैक टू माय न्यू व्लॉग। यार आज मैं जा रहा था अपने दोस्त के साथ एक जगह पे, तो आप आ गया आबशार sajikot की, और हम जा रहे हैं अम्ब्रेला वाटरफॉल। ये से थोड़ा सा आगे 25 मिनट की ड्राइव पर है।
रास्ता काफ़ी ख़तरनाक है, वो नीचे जाना है हम लोगों ने। सफ़र इतना मुश्किल है कि जितने भी लोग हमें मिले हैं वो कहते हैं ना ही जाओ, कहते हैं कि घोड़े नहीं पहनिए चाहिए जो ऊपर छोड़ के आए हैं। सफ़र बहुत मुश्किल है, कहते हैं कि बहुत नीचे है, लोग खतरनाक है हम लोगों का, बट जाना पड़ेगा, वो नीचे जाना है यार। चलिए, काफ़ी थका देने वाला सफ़र है यार हमारा। मिलते हैं यहाँ नीचे जाके। मैं सारा रस्सी पकड़ के यार मेरी दादी है, मोबाइल को रखना पड़ेगा जेब में। वापस आते हुए काफ़ी थक गए हम। बड़े आते हुए तो हम बड़े खुश थे, हमें पता नहीं था वापसी पे जो होगा। हाँ, काफ़ी थक गए। और जब हम नीचे आ रहे थे सारे ये कह रहे थे पता वापसी पे चलता है, आदमी जाके एंजॉय तो कर लेते हैं। लेकिन भाई इरफान दोबारा हो गए यार, जितना मज़ा आता है ना, हाँ तो नहीं, कुछ पाने के लिए कुछ खोना पड़ता है। ये तो है। अभी तो आता रास्ता भी नहीं हुआ, अभी हमारे साथ खुल गए। और अभी आगे क्या कहते हो, सजीकोट वाले पे जाएं या नहीं? नहीं यार, अभी बस खाना खाते हैं। नहीं, सजीकोट वाले पे नहीं उतरना, खाना खाते हैं और नत्था गली वाली साइड जाए, चलते हैं, ट्राई मारते हैं। चलो टाइम बचा नत्था गली और फिर आगे निबली मेरा, वो भी बहुत प्यारी जगह है, वहाँ पे जाते हैं। अभी दुआ करो किसी तरह ऊपर पहुँच जाए, बड़ा थके हैं, सांस फूले हुए हैं। या अल्लाह तू ही मदद कर। अच्छा वो रास्ते में घोड़े वाले थे, हमने उनसे पूछा हाँ भाई हमने ऊपर जाना है क्या लोगे, तो उन्होंने दूसरी बात नहीं की, बोलते हैं सीधा 3000। इससे अच्छा हम चल के ना चले जाएँ, 3000 दे के 3000 में हम अच्छी जगह से खाना खा लेंगे, तब इतना बिल ना बनता। ये भाई आ रहे हैं, भाई से पूछते हैं इनका सफ़र कैसा रहा। हाँ भाई जी थके हैं यार, बहुत ज़्यादा थके हुए हैं माशाल्लाह। अच्छा एंजॉय किया आपने? एंजॉय किया? एंजॉय तो बहुत ज़्यादा किया, बहुत खूबसूरत जगह है, लेकिन मुश्किलात है यार। हाँ आते जाते उतरने में भी और चढ़ने में भी बहुत ज़्यादा थक गया। ऐसे ही है। और ये कुछ भाई ऐसे भागे हैं जैसे ये बिल्कुल फ्रेश है, बिल्कुल। अस्सलाम वालेकुम भाई, एंजॉय किया आप लोगों ने? बहुत ज़्यादा। पता चल रहा है वापसी पे थके हुए हैं, सही बहुत थके हैं भाई, बहुत। आजा भाई, ठंडा नींबू पानी, सादा पानी बना रहे हैं। कुछ बच्चे तो फुल नहाने की तैयारी में आएंगे और वापसी पे नहीं पता चलेगा। जाते तो आदमी फुल खुश होकर जाता है, लेकिन जब वापसी पे होता है तो फिर समझ आती है हाँ भाई नहीं कहाँ गया। और ये सलाम ने अभी पानी पिया है और अभी ये कुछ फ्रेश हुआ, अभी घोड़े को देख रहा परे से, फिर वो 3000 याद आ गए तो छपा हो गया। घोड़ा कहता है हाँ भाई क्या देख रहे हो, पैसे तो मैंने यार धूप भी है, ऊपर से बारिश भी शुरू हो गई है। करो यार, रास्ता सब हो गया।
यार वापस आ गए हैं, अब बस इंशाल्लाह अपने घर की तरफ जा रहे हैं और अलविदा करते हैं।